इस वीडियो में बताने वाला है कि रिंगटोन सेट कैसे करें। आइए इस वीडियो में बताते हैं। सबसे पहले प्लाई टैप ओपन करना, उसके बाद एक म्यूजिक सेलेक्ट करना। सेलेक्ट करने के बाद थ्री डॉट पर क्लिक करना, उसके बाद सेट रिंगटोन पर क्लिक करना, उसके बाद फ़ोन रिंगटोन इस पर क्लिक करना। उतना करने के बाद हो जाएगा सेव। इस वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।